नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस नए यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है। इस मौसम में सबसे बड़ी समस्या सर्दी, खांसी और जुकाम की रहती है। गले में दर्द और फ्लू की दिक्कत भी आम बात है। ऐसे में हम आपको बता रहे हैं 5 घरेलू नुस्खे जो आपकी सर्दी, खांसी और जुकाम की छुट्टी बुट्टी गोल कर देंगे। दोस्तों, यदि आप आयुर्वेदिक से जुड़ी सभी वीडियो देखने चाहते हैं तो तुरंत ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। खांसी, जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते। हमारे किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छिप जाते हैं जिनसे खांसी, जुकाम और छोटी मोटी बीमारियां पूरी हो जाती है। तो आइए हम आपको बताते हैं खांसी जुकाम में रामबाण है 5 घरेलू नुस्खे। तो हमारा सबसे पहला घरेलू नुस्खा है शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। हाँ दोस्तों, शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आपको क्या करना है, आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदे डालना है। ओके, शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदे। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें, आपको खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। सर्दी, खांसी, खोखला के लिए हमारा अगला उपाय है गर्म पानी। जितना हो सके गर्म पानी पिए, आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आपको सुधार महसूस करेंगे। हमारा अगला घरेलू उपाय है हल्दी वाला दूध। हाँ, बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेजी से आराम पहुँचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज मौजूद रहती है जो कि इन्फेक्शन से लड़ती है। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों को आराम पहुंचाती है। तो दोस्तों, हल्दी वाला दूध पिए। हमारा अगला उपाय है गर्म पानी और नमक से गरारे। हाँ दोस्तों, गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफी पुराना उपाय है। तो दोस्तों, याद रखना, गर्म पानी और नमक से गरारे करना। दोस्तों, हमारा सर्दी, खांसी और जुकाम पर अगला नुस्खा है गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल ले और इसका गाढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत ही आराम मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए रहते हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ से निजात मिलेगी। तो दोस्तों, याद रखना, गेहूं की भूसी। तो दोस्तों, ये थे हमारे घरेलू 5 नुस्खे जो कि आपकी सर्दी, खांसी और जुकाम को जड़ से मिटा देंगे। तो दोस्तों, हर बीमारी की आयुर्वेदिक उपाय की वीडियो देखने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए आयुर्वेदिक उपाय के साथ। तब तक बने रहे हमारे साथ और देखते हैं आयुर्वेदिक की पूरी जानकारी।